Hello everyone, welcome you all in your YouTube channel ASR. I am back with a new video. Guys, मैं इस वीडियो में आप सभी के साथ जीके के कुछ और नए क्वेश्चंस डिस्कस करने वाला हूँ। मैंने ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर्स के पेपर से लिए हुए हैं। आपको बस ये वीडियो लास्ट तक देखना है, तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। लेट्स बिगिन। तो गाइस बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की ओर और हमारा पहला क्वेश्चन है, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ ग्रीन हाउस गैस। जो यहाँ पर ऑप्शन में दिए गए हैं इनमें से कौन सी ग्रीन हाउस नहीं है। अब कई बच्चे इनमें क्या होते हैं, ओजोन लेयर और क्या होते हैं वाटर वेपर को देखकर कंफ्यूज हो जाएंगे। पर ये क्या है, हमारी वाटर वेपर एंड ओजोन लेयर भी क्या है, ग्रीन हाउस गैस है। सिर्फ हमारी एकमात्र गैस जो ग्रीन हाउस गैस नहीं है वो है कार्बन मोनोऑक्साइड। अब मैं आपको बताता हूँ वाटर वेपर हमारी कैसे होती है ग्रीन हाउस गैस। जब वाटर वेपर यानी जब क्या होता है इवोपरेशन होता है, तो उसमें क्या होता है वाटर वेपर ऊपर जा रहे होते हैं, तो उसके साथ कई सारी मतलब CO2 भी मिल जाती है, बहुत सी गैसेस मिल जाती है, जिससे वो क्या हो जाती है, वो भी ग्रीन हाउस गैस में काउंट होती है। और ओजोन में क्या होता है, हमारी ओजोन होती है, एक होती है हमारी गुड ओजोन, एक होती है हमारी बैड ओजोन। गुड ओजोन होती है हमारी स्ट्रेटोस्फेयर में, गुड ओजोन होती है हमारी स्ट्रेटोस्फेयर में, और एक बैड ओजोन होती है हमारी, वो होती है ट्रोपोस्फेयर में। गुड ओजोन क्या करती है, गुड ओजोन हमारे यहाँ एक भी किरणें नहीं आने देती, मतलब यूवी की किरणें पास नहीं होने देती। अगर ये पास हो जाएंगी ओजोन से तो हमको स्किन कैंसर का खतरा बढ़ जाएगा। तो क्या होती है, गुड ओजोन होती है वो पार नहीं करने देती क्या, यूवी रेज। अब जो बैड ओजोन होती है वो होती है हमारी ट्रोपोस्फेयर में, नीचे वाली लेयर में। अब ये क्या करती है बैड ओजोन, जो क्या होता है हमारी गर्म गैसेज होती हैं, जैसे जो जो हमारी गर्म गैसेज होती हैं वो ऊपर ऊपर जाती रहती हैं। ये बैड ओजोन उसको बाहर नहीं जाने देती, मतलब उसको यहीं पे रोक लेती है। ये होती है हमारी बैड ओजोन। इसलिए तो हमारा इसका आंसर है ऑप्शन डी, कार्बन मोनोऑक्साइड। बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। व्हाट इज अरीबादा। इनमें से अरीबादा है क्या। अरीबादा है हमारा ऑप्शन ए, मास नेस्लिंग ऑफ ओलाइव रिडले। इसको ऐसे क्वेश्चन को याद रख लेना चाहिए, ये क्वेश्चन आया हुआ है, ये क्वेश्चन शायद CGL में था, मैंने ये देखा इसका। बढ़ते हैं हमने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हाउ मच परसेंटेज ऑफ फ्रेश वाटर इज अवेलेबल ऑन द अर्थ। अब पूछा जा रहा है कि टोटल फ्रेश वाटर कितना होता है अर्थ में, और इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी। पर मैं आपको बिल्कुल करेक्ट बताऊं तो 2.5% है हमारी अर्थ पे फ्रेश वाटर, ये एकदम करेक्ट है। पर ये 2.5 एकदम करेक्ट है, पर 3 काफ़ी नज़दीक है, इसलिए हमने 3 का यूज़ किया। 3 बोला मैंने आंसर में, हमें आंसर देखना है कौन सा हो सकता है। तो क्या होता है, अब इसमें भी क्या होता है, इसमें भी कुछ पानी वो होता है जिसको हम यूज़ कर सकते हैं और जिसको हम यूज़ नहीं कर सकते। कुछ पानी ऐसा होता है जो 1% है, हम उसे यूज़ कर सकते हैं, और जो 1.5% है ना, इसको हम यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि ये ना निकाल नहीं सकते, हम इसे हम ले ही नहीं सकते, बहुत नीचे है ये पानी, मतलब इसको हम यूज़ ही नहीं कर सकते। इसलिए सिर्फ 1% है जिसको हम यूज़ कर सकते हैं। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। वट इज द अदर नेम ऑफ कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी। दूसरा नाम क्या है, मतलब उसका दूसरा नाम पूछा है कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी, ऑप्शन डी यानी नॉन रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर इज यूज टू। ये पूछ रहा है इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर। इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर होता है क्या, और ये किस लिए यूज किया जाता है। इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर होता है, ये यूज किया जाता है एयर पॉल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए। जो वायु प्रदूषण होता है उसको कंट्रोल करता है, यानी उसको नियंत्रित करता है, किसको, एयर पॉल्यूशन को। और कौन करता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। एसिड रेन इज कॉज्ड बाय द पॉल्यूशन ऑफ द इन्वायरमेंट बाय। अब एसिड रेन क्यों होती है, ये होती है हमारी नाइट्रस ऑक्साइड एंड सल्फर डाइऑक्साइड। जो हमारी एसिड रेन होती है उसमें होता है हमारा नाइट्रस ऑक्साइड एंड सल्फर डाइऑक्साइड। कई बार कहते होंगे घरवाले की, क्या बोलते हैं पहली बरसात में नहीं नहाना चाहिए। क्यों, क्योंकि उसमें क्या होता है, उसमें नाइट्रस ऑक्साइड एंड सल्फर डाइऑक्साइड होता है, और इसी पानी को स्टोर किया जाता है किसके लिए, इन्वर्टर में डालने के लिए। अब क्या होता है, जो ये हमारा कैसे होता है, इनमें क्या होता है, एसिड रेन हो कैसे जाती है हमारी, मैं आपको ये बताता हूँ। जैसे कोई ये क्या है, गर्म गैसेज ऊपर ऊपर गई, तो ये कहाँ चली गई, मैंने जैसे कि आपको बताया ट्रोपोस्फेयर में। और जब बारिश होती है, जब बारिश हुई तो क्या होता है, ये इनके साथ साथ नीचे आ जाती है, जिससे क्या होती है, वो एसिड रेन कहलाती है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ओजोन लेयर ऑफ द अर्थ एटमॉस्फेयर इज इंपॉर्टेंट फॉर लिविंग ऑर्गेनिज्म बिकॉज। मैं क्या बोलते हैं, ओजोन लेयर है वो किस लिए, मतलब किस लिए जरूरी है, वो है हमारी प्रिवेंट एंट्री दी यूवी रेज। वो क्या बोलते हैं, यूवी रेज को रोक लेती है वहीं पे, और क्या बोलते हैं, जिससे स्किन कैंसर का खतरा कम हो जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्योटो प्रोटोकॉल इज रिलेटेड टू दी कन्वेंशन ऑन। मैंने क्योटो प्रोटोकॉल बहुत बार बता दिया आपको। क्योटो प्रोटोकॉल हुआ था हमारा 1986 में, क्योंकि हुआ क्या था, 85 में पहली बार अंटार्कटिक के ऊपर जो था ओजोन लेयर में छेद देखा गया था। अब क्योटो प्रोटोकॉल हुआ था, किस लिए हुआ था, किस लिए, क्लाइमेट चेंज, क्योंकि क्लाइमेट चेंज बहुत तेजी से होगा। अगर क्या होता है, ओजोन लेयर ही खत्म हो जाएगी तो यूवी सीधा यहाँ आएंगी, और जिससे क्या होगा, स्किन कैंसर का खतरा बढ़ जाएगा।
इसलिए क्या होता है क्योटो प्रोटोकॉल साइन किया गया और जो कुछ ग्रीन हाउस गैसेज हैं उनको क्या कर लिया गया, बोला गया कि इनका कम से कम यूज़ किया जाएगा। और जैसे कि मैंने आपको बताया हमारी वाटर वेपर भी ग्रीन हाउस गैस है, पर उसको कम करने के लिए क्यों नहीं बात की जाती, उसको उसमें क्यों नहीं रखा जाता, ग्रीन हाउस में क्यों नहीं रखा जाता, इसलिए नहीं रखा जाता क्योंकि वो इतनी ज़्यादा नहीं है, मतलब वो इतना ज़्यादा अफेक्ट नहीं करती हमारी ओजोन लेयर को। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। विच वन ऑफ द फॉलोइंग पेयर आइलैंड इज सेपरेटेड फ्रॉम ईच अदर बाय दी 10 डिग्री चैनल। अब क्या होता है कौन सा आइलैंड है जो कौन से दो आइलैंड को सेपरेट करती है 10 डिग्री चैनल, ये करती है हमारी अंडमान एंड निकोबार। कई बार आपको ये ऑप्शन में कैसे दे दिया जाएगा, लिटिल अंडमान एंड कार निकोबार। अब होता है जैसे 10 डिग्री तो अंडमान निकोबार के लिए, अब 9 डिग्री और 8 डिग्री आपको ये भी याद रखना है। 8 डिग्री करती है हमारी लक्षद्वीप एंड मालदीव्स को, और क्या होता है 9 डिग्री करती है हमारी, 9 डिग्री किसको करती है, मिनिकॉय एंड लक्षद्वीप को। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दी ओल्डेस्ट माउंटेन्स आर, हमारे सबसे पुराने पहाड़ कौन से, वो है हमारे अरावलीज। और क्या होता है ओल्डेस्ट फोल्ड माउंटेन भी पूछा जाएगा, वो भी अरावलीज। अब क्या होते हैं जो हमारे क्या है अरावलीज फोल्ड माउंटेन को क्यों कहते हैं सबसे पुराने, और जो हमारे अभी के न्यू फोल्ड माउंटेन्स है जो अभी जिनकी हाइट बढ़ती जा रही है वो है हमारा हिमालय। अब क्या होता है हाइट कैसे बढ़ती है किसी भी पहाड़ की, फोल्ड माउंटेन उसकी हाइट कैसे बढ़ती है, जब हमारी टेक्टोनिक प्लेट में मूवमेंट होती है उस कारण क्या होती है माउंटेन की हाइट बढ़ जाती है, इसलिए क्या बोलते हैं यंगेस्ट फोल्ड माउंटेन्स हम हिमालय को कहते हैं। पर ओल्डेस्ट फोल्ड माउंटेन पूछा जाएगा तो अरावलीज, और ओल्डेस्ट माउंटेन पूछा जाएगा तो अरावलीज, तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी अरावली। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। विच ऑफ द फॉलोइंग एग्रीकल्चर होल्डिंग हैव अ लार्जेस्ट परसेंटेज इन इंडिया। अब पूछ रहा है क्या होते कौन सी ज्यादातर खेती निम्नलिखित में से किस कृषि जोत को सबसे बड़ा प्रतिशत है, ये है हमारा मार्जिनल होल्डिंग। मार्जिनल होल्डिंग क्या होता है, ये वो किसान है जिनके पास लेस देन 1 हेक्टेयर है, मतलब जिनके पास क्या लेस देन 1 हेक्टेयर है, और ज़्यादातर यही है हमारे इंडिया में जो सिर्फ अपने लिए, मार्जिनल में क्या होता है सिर्फ अपने लिए और अपने घर वालों के लिए खाना क्या बोलते हैं राशन उगा पाते हैं, मतलब जो भी खेती होती है सिर्फ अपने घर वालों के लिए, ये होती है मार्जिनल लैंडिंग। इसमें क्या होता है वो किसान जिसके पास लेस देन 1 हेक्टेयर से कम जमीन है। अब होता है स्मॉल होल्डिंग। स्मॉल होल्डिंग्स में क्या होता है, इसमें किसान के पास 1 से 2 हेक्टेयर के पास जमीन होती है। एक होता है हमारा मीडियम होल्डिंग। एक मीडियम होल्डिंग में क्या होता है, मीडियम होल्डिंग से पहले एक और आता है, वो आता है हमारा सेमी मीडियम। सेमी मीडियम में क्या होता है 2 से 4 हेक्टेयर की जमीन होती है किसान के पास, और फिर आता है मीडियम होल्डिंग। मीडियम होल्डिंग में होती है 4 से 10 हेक्टेयर, 4 से 10 हेक्टेयर। और फिर आता है हमारा लार्ज होल्डिंग। लार्ज होल्डिंग वाले किसानों के पास क्या होती है 10 हेक्टेयर से ज़्यादा की ज़मीन होती है, और ये बाकी मतलब कि क्या बोलते हैं मार्केट में बेचने के लिए ये लोग क्या करते हैं खेती करते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। द ट्रिबल पॉपुलेशन इन अंडमान एंड निकोबार आइलैंड बिलोंग्स टू, क्या बोलते हैं अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह में जनजातीय जनसंख्या निम्न है वो है हमारी नेग्रॉइड। क्या बोलते हैं निग्रॉइड रेस माने होता है हमारा तो पहले जाति होती है, और क्या बोलते हैं नीग्रो, इन्हें नीग्रो जाति भी कहा जाता है। अब अंडमान निकोबार में ये पूछा जाता है कितनी प्रकार की जातियां पाई जाती हैं, अंडमान में पाई जाती है निग्रॉइड जिसे कहते हैं हम अंडमानीज, और क्या बोलते हैं निकोबार में पाई जाती है मोंगलॉइड, जो आप देख पा रहे होंगे सी मोंगलॉइड, ये क्या है जिन्हें हम निकोबारीज भी कहते हैं। पर इस ऑप्शन का आंसर है ऑप्शन डी निग्रॉइड रेस। द ट्रिबल पॉपुलेशन इन द अंडमान एंड निकोबार आइलैंड बिलोंग्स टू द, क्वेश्चन ध्यान से पढ़ोगे तो सारे आंसर आपको पता चल जाएंगे। बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। विच ऑफ द फॉलोइंग पेयर आर इनकरेक्टली मैच्ड, इसमें पूछा जा रहा है कौन सा पेयर इनकरेक्ट है। तो सबसे पहले हम अपने ऑप्शन देख लेते हैं। सबसे पहला इडुकी बोला जा रहा है थर्मल पावर स्टेशन, बिल्कुल गलत। इडुकी में है हमारा हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट, और ये है का हमारा केरला में। और दूसरा है हमारा साबरीगिरी हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट, ये एकदम सही है, ये भी का है हमारा केरला में। और फिर है हमारा घाट प्रभा हमारा इरिगेशन प्रोजेक्ट है, बिल्कुल सही है सिंचाई वाला, ये का है हमारा कर्नाटक में। और फिर आता है हमारा रामगंगा का है मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट है, और ये है का यूके यानी उत्तराखंड। बढ़ते हैं हम अपनी नेक्स्ट स्लाइड की ओर। द पीर पंजल पीक फॉल इन विच डिस्ट्रिक्ट ऑफ हिमाचल, जो पीर पंजल शिखर हिमालय के किस जिले में पड़ता है, ये पड़ता है हमारा ऑप्शन बी कुल्लू। आपने बहुत नाम सुना भी होगा कुल्लू का, कुल्लू मनाली ऐसा कुछ, जो रणवीर कपूर की फिल्म थी उसमें गए थे वो कुल्लू। तो बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। है हमारा पट्टी सीमा लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट इज लिंकिंग विच ऑफ द फॉलोइंग रिवर, जो क्या होते हैं एक इसमें पूछा जा रहा है पट्टी सीमा लिफ्ट सिंचाई परियोजना निम्नलिखित में से किस नदी से जुड़ रही है, वो है हमारा ऑप्शन नंबर बी गोदावरी एंड कृष्णा। ऐसे क्वेश्चन गाइज हमें याद ही करने होते हैं, इनकी कोई ट्रिक्स नहीं होती याद करने की, अगर आप कोई ट्रिक बना सकते हैं तो आप बना लीजिए। आता है हमारा द लैटिट्यूड एक्सपेंशन ऑफ इंडिया इज फ्रॉम डैश नॉर्थ टू डैश नॉर्थ,
इसमें क्या पूछा जा रहा है, जो हमारा लैटिट्यूड एक्सपेंशन है इंडिया का, वो है हमारा 8 डिग्री 4 मिनट से लेकर 37 डिग्री 6 मिनट तक। क्या है हमारा, 8 डिग्री 4 मिनट से लेकर 37 डिग्री 6 मिनट। बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which among the following state possesses oil resources based on the geographical location? अब यहाँ पे ना ऑप्शन में दे रखा है, तो ऑप्शन से तो ये पता है असम। तो मैं अब आपको बताता हूँ सबसे ज़्यादा क्रूड ऑयल कहाँ से निकाला जाता है पूरे भारत में। सबसे ज़्यादा निकाला जाता है हमारा महाराष्ट्र, पहले नंबर पे आता है महाराष्ट्र। सेकंड नंबर पे आता है, सेकंड नंबर पे क्या आ गया हमारा, सेकंड नंबर पे आता है, पहले नंबर पे तो आ गया हमारा महाराष्ट्र, दूसरे नंबर पे क्या आ गया राजस्थान, तीसरे नंबर पे क्या आता है, तीसरे नंबर पे क्या आता है असम, तीसरे नंबर पे आता है हमारा असम। और टोटल कितने, टोटल है 6, एक है महाराष्ट्र, राजस्थान, असम, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, गुजरात, मिजोरम। बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड की ओर। विच वन ऑफ द फॉलोइंग रिवर फ्लो थ्रू अ रिफ्ट वैली। अब तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ रिफ्ट वैली होती क्या है। रिफ्ट वैली मतलब जैसे दो पहाड़ हैं और इनके बीच से कोई नदी बहती हुई आ रही है, उसे कहते हैं हम रिफ्ट वैली। तो हमारी इनमें वैसे तो टोटल 3 रिवर है, पर इसमें कौन सी है, इसमें है ऑप्शन नंबर सेकंड नर्मदा। अब कौन कौन सी 3 रिवर है जो रिफ्ट वैली से बहती हैं, जो वो कौन कौन सी है, वो है सबसे पहली हमारी नर्मदा, फिर ताप्ती एंड माही। सिर्फ 3 रिवर है जो हमारी क्या बोलते हैं रिफ्ट वैली से बहती हैं। मैं आपको फोटो दिखाता हूँ। अब जैसे आप ये देख रहे होंगे, इधर है पहाड़, इधर भी पहाड़ है और इधर भी पहाड़ है, इधर सतपुरा पहाड़ है और इधर हमारी विंध्यास रेंज है, और ये बीच से क्या बह रही है नर्मदा, इसे ही कहते हैं हम रिफ्ट वैली। बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ सी पोर्ट ऑफ इंडिया। इनमें से कौन सा हमारा क्या नहीं है, बंदरगाह नहीं है। तो ये तो आपको पता होगा, सिंपल सा, ये तो है हमारा मैसूर हमारा कोई बंदरगाह नहीं है। कांडला हमारा बंदरगाह है, जिसे हम दीन दयाल पोर्ट भी कहते हैं, जिसे क्या कहते हैं हम दीन दयाल पोर्ट। ये क्या है हमारा गुजरात। और फिर है हमारा दूसरा भावनगर भी कहाँ है हमारा गुजरात में। फिर है हमारा दूसरा प्रादीप का है हमारा उड़ीसा में। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेट इज सराउंडेड बाय द बांग्लादेश फ्रॉम 3 स्टेट। वो कौन सा राज्य है जो क्या होता है बांग्लादेश के साथ ना, बांग्लादेश से 3 तरफ से घिरा हुआ है, मतलब 3 तरफ से उसके साथ बाउंड्री शेयर करता है, ऐसा भी पूछ सकता है। तो वो है हमारा त्रिपुरा, और त्रिपुरा की राजधानी क्या है, अगरतला। अब टोटल कितने स्टेट्स हैं, टोटल 5 स्टेट्स हैं जो बांग्लादेश के साथ बाउंड्री शेयर करते हैं। तो मैं आपको बताता हूँ एक एक करके। एक तो बता दिया मैंने आपको त्रिपुरा, जो 3 तरफ से करते हैं। तो पहला हमारा एक असम करता है, दूसरा वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा, मेघालय, मिजोरम। टोटल कितने स्टेट हो गए, 5। टोटल 5 स्टेट करते हैं। और टोटल कितनी जो बाउंड्री हमारी बांग्लादेश से मिल रही है, वो है हमारी 4096 किलोमीटर। टोटल है हमारी 4096 किलोमीटर। और सबसे ज़्यादा जो बाउंड्री शेयर करती है बांग्लादेश के साथ, वो कौन सा स्टेट है, वो है हमारा वेस्ट बंगाल। सबसे ज़्यादा कौन करता है, वेस्ट बंगाल। बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड की ओर। विच ऑफ द फॉलोइंग विंड इज ब्लोइंग फ्रॉम मेडिटेरियन सी टू द नॉर्थ वेस्टर्न। अब क्या ये जैसे हमारा भारत का नक्शा है, यहाँ पे क्या है हमारा अरेबियन सी, यहाँ पर क्या है हमारा बे ऑफ बंगाल, इधर क्या है हमारा इंडियन ओशन। अब मेडिटेरियन सी क्या होता है, जो हमारा मिड में होता है, मेडिटेरियन सी मिड में, वहाँ से क्या बहती हुई आती है हमारी इधर नॉर्थ की तरफ। जो ये आप देख रहे होंगे उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, जैसे जम्मू एंड कश्मीर, ये आता है हमारा नॉर्थ का इलाका। यहाँ कौन सी विंड होती है, वो होती है हमारी वेस्टर्न डिस्टर्बेंस। कई बार आपने सुना होगा कि ठंडियों में भी बारिश हो जाती है नॉर्थ में, वो किस कारण होती है, वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के कारण होती है। गाइज इस वीडियो में इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। अगर गाइज आपको कोई भी डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या मुझे इंस्टाग्राम पर भी पूछ सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम आईडी है अमन सिंह रावत 99। आपसे अगली वीडियो में जल्दी मिलूंगा। थैंक